সারা বাংলা নিউজ ফেসবুক পেজে সকলকে স্বাগত এই মুহূর্তে আমি আছি কলকাতার বড় বাজারে যে চিনিপটি সেই চিনিপটি এখানে কলকাতার হচ্ছে যে ইন্দিরা বিকাশ যে কেন্দ্র আছে সেই ইন্দিরা বিকাশ কেন্দ্র থেকে এখানে চলছে রক্তদার শিবির তার সাথে যে কম্বল বিতরণ অনুষ্ঠান সেই কম্বল বিতরণ অনুষ্ঠান সাথে সাথে এখানে কম্বল বিতরণ সাথে সাথে এখানে হুইল চেয়ার প্রদানও কাজ চলছে আমরা কথা বলে নেবো এখানে সমস্ত একে একে সমস্ত নেতা নেত্রীরা এখানে আসছে রক্তদান শিবিরে জয়েন করছে তার সাথে এখানে যে দুস্থ যে মানুষ আছে সেই মানুষের উদ্দেশ্যে তুলে দিচ্ছে কম্বল আর সাথে সাথে আমরা পাশাপাশি দেখতে পাচ্ছি এখানে হুইল চেয়ার যে হুইল চেয়ার প্রদানও আর কি করা হচ্ছে যে সমস্ত আর কি মানুষদের প্রয়োজন সেই সমস্ত প্রয়োজনীয় মানুষদের উদ্দেশ্যে এখানে হুইল চেয়ারও প্রদান করা হচ্ছে আমি একটুখানি এখানে পেয়ে গেছি একটু সন্তোষ দাকে একটুখানি দাদার সাথে একটুখানি কথা বলার চেষ্টা করব একটুখানি জানবো যে এখানে কতজন মানুষ এখানে রক্ত দিয়েছেন তার সাথে সাথে কতজন মানুষের জন্য কম্বল বিতরণের যে অনুষ্ঠান বা কম্বল বিতরণ যে করছেন কতজন মানুষের জন্য এখানে করা হয়েছে একটুখানি কথা বলে নেওয়ার চেষ্টা করব দাদা একটুখানি কথা বলবো আপনার সাথে আজকে যে ইন্দিরা বিকাশ কেন্দ্রের উদ্যোগে যে রক্তদান শিবির তার সাথে সাথে যে কম্বল বিতরণ অনুষ্ঠান আপনি আজকে এখানে আয়োজন করেছেন পাশাপাশি আমরা দেখতে পেয়েছি যে সাধারণ মানুষের যে বা প্রয়োজনীয় যে সমস্ত মানুষের উদ্দেশ্যে আপনি তুলে দিয়েছেন হুইল চেয়ার এই যে একটা কাজ আজকে ইন্দিরা গান্ধী আজকে জন্মদিন উপলক্ষে প্রত্যেক বছরই কিন্তু দেখা যায় ইন্দিরা বিকাশ কেন্দ্রে এরকম একটা অনুষ্ঠান এরকম একটা উদ্যোগ একটুখানি জানবই ব্যাপারে सबसे प्रथम आपको यह बता दूं कि मेरे संस्था 1992 से स्टार्ट है और हमारा हर साल कार्यक्रम जो होता है वो एक दिन में सात से आठ कार्यक्रम होते हैं एक दिन के अंदर में लोग बहुत से जगहों पे आपने देखा होगा महीना दो महीना के बीच में एक प्रोग्राम होता है कभी कंबल वितरण हो गया या कभी नारायण सेवा हो गया मेरे यहाँ सुबह रक्तदान शुरू होती है उसके बाद में हजारों के संख्या में कंबल वितरण होता है ये आज से नहीं बरसों से ये होते आ रहा है थोड़ा सा बरसों से होते आ रहा है तीसरा मेगा हेल्थ चेकअप कैंप होता है चौथा हमारे यहाँ व्हील चेयर साइकिल होता है हम लोग एजुकेशन के एड के भी माध्यम से हमारे बर्धवान यूनिवर्सिटी में कई यूनिवर्सिटी में हमारे अभी भी साथी मेरे छोटे भाई पढ़ते हैं जिनका एजुकेशन फीस जो हम कर सकते हैं संस्था के द्वारा वो करते हैं उसके बाद हमारे यहाँ एक और प्रोग्राम होता था जो सोशल जो भजन संध्या ये वगैरह होती थी इसके बाद नारायण सेवा अब शुरू होगा जो रात्रि जब तक लोग आते रहेंगे तब तक होता है इस साल हमारा कुछ शारीरिक ऐसा प्रॉब्लम हुआ है जिसके माध्यम से हमने एक प्रोग्राम को कम किया है फिर भी हमारा ये आज का प्रोग्राम छः प्रोग्राम के बीच में है और मैं ये चाह ये जो प्रोग्राम कर पाता हूँ ये ये जो प्रोग्राम हमारा होता है ये हमारे संस्था की एक संगठन ताकत है जो ये संगठन नहीं हो तो ये हमारा संस्था नहीं होता और ये संस्था नहीं होता तो समाज में ये विकास नहीं होता तो हम चाहते हैं कि ये ऐसे लोग समाज में आगे बढ़ के आए जो ऐसे संगठन को बना सकें और इस संगठन के द्वारा इस समाज में कुछ ऐसा विकास कर सकें तो हमारा संस्था केवल बड़ा बाजार तक नहीं सिर्फ कलकत्ते तक नहीं बंगाल तक नहीं ये पूरे देश में ये अपने कार्यक्रम के द्वारा अपने कार्य के द्वारा ये आवाज़ देना चाहता है कि आओ हम मिलकर कुछ कार्य करें आओ हम मिलकर कुछ विकास करें इंदिरा विकास केंद्र की तरह नारायण सेवा की थे नारायण सेवा आपने रास्तों में देखा होगा कि कोई खिचड़ी कोई पूरी कुछ इस तरह का बनाता है पर शायद मैं बोलना नहीं चाहूंगा आप खा के जरूर जाना जो आदमी इस कलकत्ते के सुप्रसिद्ध व्यवसायी अपने आप को मानते हैं बहुत बड़े बिजनेसमैन होंगे बहुत बड़े पैसे वाले होंगे वो भी अपने शादी ब्याह में अपनी बच्ची में वो सब्जी नहीं बना सकते हैं वो घी नहीं दे सकते हैं वो आटा नहीं दे सकते हैं जो मैं खाता हूँ वही मैं खिलाना चाहता हूँ और यही मेरा प्रसाद के रूप में हमारे संस्था के सैकड़ों कार्यकर्ता हम बैठ के खाते हैं जो शुरू से नारायण सेवा के नाम पर मैं करता हूँ ये नारायण सेवा को कुछ लोग दरिद्र सेवा बोलते हैं कुछ लोग गरीब सेवा बोलते हैं पर नारायण नर के अंदर होता है हर नर में एक नारायण होते हैं तो हम लोग उस नारायण रूपी लोगों में सेवा करना चाहते हैं और शायद अपने मुँह से नहीं बोलूं फिर मैं आपसे बोलूँगा कि आप एक बार उस प्रसाद को लेके जाना आपको लगेगा कि इसमें नारायण का वास है नाम मेरा नाम संतोष कुमार मिश्रा और फिर मैं ये बोलना चाहता हूँ कि ये संगठन ही हमारा विकास है ये विकास ही मेरा इंदिरा विकास है এইভাবেই ইন্দিরা বিকাশ কেন্দ্রে দেখা যায় প্রত্যেক বছরই ইন্দিরা গান্ধীর জন্মদিন উপলক্ষে এইভাবে মানুষের কাজে যে নারায়ণ সেবা আমরা জানতে পারলাম সেরকম নারায়ণ সেবার পাশাপাশি দেখা যায় যে হুইল চেয়ার প্রদান তার সাথে কম্বল বিতরণ এবং অবশ্যই আমরা জানি সকল জেনে যে আমাদের রক্তের খুব প্রয়োজন তার জন্য এত সুন্দর একটা উদ্যোগ আমরা এখানে দেখতেই পাচ্ছি এখানে এখনও রক্তদানের যে কাজ সেই কাজও কিন্তু এখনও চলছে ক্যামেরায় দেবাশিষ মান্নার সাথে কৈল গোস্বামী রিপোর্ট বড়বাজার থেকে